इन दिनों पड़ रही है कड़ाके की ठंड। ऐसे में सर्दी जुकाम होने से हम हो जाते हैं परेशान, हमारे काम करने की ताकत हो जाती है कमज़ोर। लेकिन अब आपको बिल्कुल परेशान नहीं होना है। आप इन उपायों से अपनी इम्यूनिटी बूस्ट कर हमेशा स्वस्थ रह सकते हैं। पहला, रोज़ाना सुबह खाली पेट करें अनुलोम विलोम प्राणायाम। दूसरा, सुबह के नाश्ते में दूध में हल्दी, अदरक, काली मिर्च डालकर करें सेवन। तीसरा, घर से बाहर जाते वक्त ठंडी हवा से बचाव करें, यानी कान, नाक और मुंह को रखें ढककर। चौथा, पीने में करें गुनगुने पानी का इस्तेमाल। अंतिम, रात को सोते समय नाक में डालें षड़बिंदु या अनु तेल की एक एक बूंद, जो आयुर्वेद की मेडिकल शॉप पर आसानी से मिल जाएगा।